सिचुएशन है पहले इंसान और हमारे जिले के डीसी सी और सभी डॉक्टर्स करेंगे तो भी हैं उन सब लोगों के साथ मिलकर हमने रिपोर्ट नहीं किया है अब तक सिक्सटी थ्री केसेस नेगेटे यहाँ पर आए हैं तो कोई जान का वगैरह धोखा नहीं हुआ है लेकिन तो पूरा प्रिपेरनेस सरकार की तरफ से हमारे आरोग्य इलाके की तरफ से पूरी तैयारी के साथ जो है ना इस तरह से भी ये जो डिजीज़ है इसको रोकने के लिए पूरी पूरी तैयारी किया गया है मैं आपके ज़रिए लोगों को जिले के लोगों को बोलना चाहता हूँ कि वो सब लोग सतर्क रहे अथॉरिटीज़ के साथ तालुक पंचायत है जिला पंचायत है और पूरे अधिकारी लोग घर घर घूम रहे हैं हर गाँव को जा रहे हैं तालुका में मीटिंग ले रहे हैं कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है औषध है डॉक्टर हैं बेड्स हैं एम्बुलेंस हैं और यहाँ पर जहाँ पर जो तो स्टैगनेंट वाटर है जहाँ पर पानी बहुत दिनों से दो दिन चार दिन पंद्रह दिन एक महीने तक एक ही जगह पर ठहरता है शुद्ध पानी में ही यहाँ पर जो हमारे लेबीज तो लेकिन मच्छर जो है मच्छर उत्पत्ति होता है तो मच्छर से ही डेंगू होता है तो मच्छर सवेरे काटता है सुबह में काटता है और शुद्ध पानी में मच्छर का उत्पत्ति ज़्यादा होती है काटने की वजह से डेंगू फैलता है ह्यूमन टू ह्यूमन इंसान से इंसान को डेंगू फैलता पह, नहीं है ये अगर जो भी मच्छर है मच्छर अगर किसी को डेंगू हुआ है उसका मच्छर फिर उसको काट के किसी दूसरों को काटता है तो उसको डेंगू हो जाता है इसलिए लोग पूरे रहना सभी पूरी तैयारी करना चाहिए करनी है, लोग भी सतर्क रहना चाहिए डेंगू नहीं आए जैसा प्रिवेंशन जो भी करना है हम जो लोग बोलते हैं स्वच्छता रखना चाहिए ये तो सब हमने बोला है और तो हर तरफ विचार भी किए हैं तो मैं अपील करता हूँ बीदर जिले की जनता से कि जिला जिला के, के साथ उनका हाथ बाँटें उनके साथ जो है ना लोग साकार करें और इस डेंग्यू को हम सब लोग मिलके इसको ख़त्म करें इस तो तो

ಎರಡು ದಿವಸ ನೀರು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳಿ ನೀರಿನ ಸಮಸ್ಯೆ ಇದೆ ಅಲ್ಲಿ ಡ್ರೈ ಆಗಿದೆ ಮತ್ತೊಂದಾಗಿದೆ ಅಲ್ಲಿ ಎರಡು ದಿವ್ಸ ಮೂರ್ ದಿವಸ ನೀರು ಹಾಕಿ ಎಷ್ಟಾಗತ್ತೆ ಇರುತ್ತಲ್ಲ ದೇವಸ್ಥಾನ ಇರುತ್ತೆ ಎರಡು ದಿವ್ಸ ಮಕ್ಕಳ ಬರ್ತಾರೆ

ಆಂಕಡಿ ನರನಾ ತಲುವನಗ ಹುಡುಗಿ ಬೀಸಿನಾಗಿದೆ ಸರ್ ಜನವಸ್ತಿ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಎಸ್ ಜನವಸ್ತಿ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಿನ ಜಾಗ್ರತೆಯಿಂದ ನೀವು ನೀವು ಎಲ್ಲೆ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಟ್ಯಾಗ್ನೆಂಟ್ ವಾಟರ್ ಇದ್ದರೆ ಅಂತ ವಾಟರ್ ಅಲ್ಲಿ ನೀವು ಡ್ರಿಂಕಿಂಗ್ Drinking ವಾಟರ್ ಓರೆ ಟ್ಯಾಂಕ್ ಇದ್ರೂ ಹಾಕಬೋದು ಕರೆಕ್ಟಾ ಎಸ್ ಹಾಕಬಹುದು ಹಾಕಿದ್ರೆ

लार्वा है कि ये जिंदा होला प्रॉम्प्ट नेशनल होला नेशनल जीतोला कवर है जीतोला कवर जीतोला बावा कंसल्टेंट एंटर मोड़े यू नो ये इंडिया वर्गीय सर्वा इंडिया ने सर्वा फुल बड़ा आइटम होता स्टूडेंट्स आल्सो ट्वीट फुल रेस्ट्स तो ऐसा कवर मार्क को विकॉज़ ಉಕ್ರೇನ್ ಕೋರ್ತಾರೆ ಈಗ ನೀವು ಏನು coordinates ಅದು ಪ್ರೇರಣಾ ಆಗಬೇಕು ಅವರದು ಪ್ರೇರಣಾ ಮಾಡದ ಸರ್ಕಾರ ಬಿಯಾ coordinates ಬಿಸಾಳ್ತಾರಾ दक्षिಣಾ ಕಾಷ್ಟೆ ಎಫೆಕ್ಟಿವ್ ಆಗಿ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರಾ ಇಲ್ಲ ಅನ್ನುವಂತದ್ದು ನೋಡಿ ವರ್ತಿದ್மானு ಕೇಳುತ್ತಾ ಹೌದು ನೇರ ತಮ್ಮ ಅಂದ್ರೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಬನಿ ಎಟ್ ಮಾಸ್ಟರ್ಸ್ ಗೆ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ ನೋಡಿ ಈಗ ಒಂದು ಪೇಶೆಂಟ್ ಇದೆ ಪೇಶೆಂಟ್ಗೆ ಗೆ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಮತ್ತೊಂದು ಅದೇ ವಾತಾವರಣದಲ್ಲಿ ಹೋದ ಮತ್ತೊಂದು ಕಷ್ಟಕ್ಕೆ ಮತ್ತೆ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಇಟ್ ಬಿ ಬೆಟರ್ ಆಗುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಿದ್ಯಾ ಕೂಡ ಎಸ್ ಡಬಲ್ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಏ ಇಮ್ಯುನಿಟಿ ಬಗ್ಗೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಹೌದು ಇಮ್ಯೂನಿಟಿ ಬರಂಗಿಲ್ಲ ವೀಕ್ನೆಸ್ ಆಗಿಬಿಡುತ್ತೆ ಡಬಲ್ ಆಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಮತ್ತೆ ಅವನು ಪ್ಲೇಟ್ಲೆಟ್ ಕೌಂಟ್ಸ್ ಇಂದ ಕಡಿಮೆ ಆಗ್ಬಿಡ್ತವೆ ಮತ್ತೆ ಅವನು ವಿಲ್ ಬಿ ಇನ್ ಡೇಂಜರ್ ಅಪಾಯದಲ್ಲಿ ಇರ್ತಾನೆ ಸೆಕೆಂಡ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಇಸ್ ವೆರಿ ಡೇಂಜರಸ್ ಡೇಂಜರಸ್ ಅಟ್ಯಾಕ್ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ಲಿ ರೈಟ್ ಅದಕ್ಕೆ ನಾವು ಇದರಲ್ಲಿ ಬಹಳ ಕೇರ್ಫುಲ್ ಆಗಿ ಹೊಡಿಸಿ ಕಡಿಮೆ ಆಗಿತ್ತು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕಾಂಪ್ಲೆಸೆಂಟ್ ಆಗಿ ಇರಬಾರ್ದು मिस्टर और मई खुद और डीसी, चीफ सेक्रेटरी डीएचओ, सभी डॉक्टर्स म्यूनिसपाली अध्यक्ष और म्युनसिपाली कमिश्नर्स म्युनिसपाली काउंसलर्स सभी के इसमें एक डिंगू के बारे में मीटिंग हुआ है डेंगू बहुत जगह फैल रहा है डेंगू इसके लिए एडवांस में क्या क्या प्रिकॉशन करना चाहिए इसके बारे में डॉक्टर्स और डायरेक्टर्स को सभी को स्ट्रिक्टली वार्निंग किए हैं जिम्मेदारी दिए हैं अगर वो जिम्मेदारी पे नहीं ठहरे तो इमीडिएट उनके ऊपर एक्शन लिया जाएगा क्योंकि सीएम एम सिद्धराम साहब भी परसों कल ही दो दिन सभी मिनिस्टर्स सभी सेक्रेटरीज और सभी डीसी सीओ की मीटिंग बेंगलुरु में लिए है दो दिन मीटिंग चला है उसमें अलग अलग तरीके से सब्जेक्ट पे बात होके फिर लास्ट में हेल्थ रिलेटेड डेंगू पे भी हुआ इसके लिए आज दिन से मीटिंग हुआ सभी ऑफिसर्स को सभी जिम्मेदार लोगों को सजेस्ट रहना और पब्लिक को भी अवेयरनेस करने के लिए भी बोले हैं पब्लिक भी अवेयरनेस जरूरी ये जो मच्छर है ख़राब पानी में नहीं अच्छे पानी में रहता है और बिल्कुल घर के आजू बाजू बैठता है वो तो इसके लिए जनता भी सपोर्ट के साथ देना चाहिए और ऑफिसर्स भी सभी को बोला गया म्युनिसिपैलिटी क्या ऑर्डर किया गया है डेंगू को रिलेटेड ये दिया गया है पब्लिक मशीनस लोगों को अवेयरनेस और जहां-जहां पानी गंदा पानी है या अच्छा पानी है उसको रोकने के लिए बोला सर प्रिंस हॉस्पिटल में एक्सपीरियंस डॉक्टर्स कब अपॉइंट होंगे सर वो टाइम नहीं दे रहे सर टाइम नहीं दे रहे उसके लिए